कुछ मैं आप लोगों को इंपॉर्टेंट रीजंस देने वाला हूं कि एक छोटा सा गार्डन सेटअप करना क्यों ज़रूरी होता है। दोस्त नहीं है, प्लांट लगाओ और प्लांट से ढेर सारी बातें करो, पॉजिटिव एनर्जी लाओ। देखिए प्लांट भी रिएक्ट करेगा। प्लांट सुनते हैं, फील करते हैं। ये किसने कहा था? आप लोग कमेंट में बताइए। स्ट्रेस्ड फील कर रहे हैं ऑफिस के काम से या फिर कुछ और रीजन से, प्लांट लगाओ, प्लांट से बातें करो, वो स्ट्रेस की बातें प्लांट को बोलो। गुस्सा हो रहे हो, चिड़चिड़ापन महसूस कर रहे हो, प्लांट को डांट दो, वो भी रिएक्ट करेगा आपके